ठीक है। और आप आग चिल्लाए, आप कहीं बाहर आए भाग करके, जब तक हिम्मत नहीं करेंगे तब तक कुछ होगा नहीं। आपको हिम्मत करना पड़ेगा। आप पहुँचे तुरंत, इसको ऐसे धीरे से उठा लीजिए बचा करके। आप लाव की तरफ मत जाइए, सेव करके अपने भीतर से अपने आप को सुरक्षित करते हुए पकड़िए। सीधे ये पाइप पकड़ करके देखिए, इसको मोड़ दीजिए। आप मोड़ दिए, इसके बाद तुरंत रेगुलेटर को बंद कर दीजिए। ये हमने यहाँ पर ईंधन को समाप्त किया और आग को बुझा दिया। लेकिन जब तक आप हिम्मत नहीं करें तब तक कुछ होगा नहीं।